ये चीज़ मेरे साथ जो आज हुई है वो चीज़ अगर कल हो जाती, 2 घंटे हम पहले आए और 2 घंटे पहले आने के बाद भी 1 घंटा ट्रेन लेट है। मैं आपको दिखाऊं, 1 घंटा ट्रेन लेट है 2 घंटे पहले आने के बाद भी, तो ये होता है। तो भैया ये चीज़ अगर मेरे साथ कल हो जाती तो मैं कल ही निकल जाता, मगर 3 घंटे मुझे स्टेशन पे हो गए और अभी तक ट्रेन नहीं आई है। तो दिखाता हूँ आपको, मिलते हैं जब ट्रेन आती है।